सभी गुरुजी लोगों को चरण स्पर्श, सभी वैद्य मित्रों को नमस्कार प्रणाम, भाई बहनों को नमस्कार प्रणाम। जैसा कि जड़ी बूटी पहचान के अंतर्गत मुझे आप लोगों के आशीर्वाद, गुरुजनों के आशीर्वाद और प्रभु की कृपा से आज अड़ूसा जो बहुत ही महान औषधि है उसके आज मुझे दर्शन भी हुए और इससे मैं साक्षात मुझे स्पर्श करने का और इससे बात करने का मौका मिला। तो ये अड़ूसा जिसे हम बासा के नाम से जानते हैं, जिसका जो साइंटिफिक नाम है, तो इस साइंटिफिक नाम है जस्टिसिया अधातोड़ा। इसमें आप ये देख लेंगे कि ये इसके फूल पत्ते हैं, इसके पत्ते आप देख ही रहे होंगे, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको। और इसके जो पुष्प आते हैं, ये आगे एक व्रंत निकलती है डंडी सी और इसमें पुष्प लगे होते हैं सीरीज में, जैसे ये लगे पड़े, मैं दिखा दूँ आपको। ये इसका आप मुख देखेंगे पुष्प का तो सिंह की तरह दिख रहा है, तो इसे सिंह नेत्र या सिंह मुखी भी बोलते हैं। ये शेर की आंखों की तरह और मुखा करती है। यहाँ पे आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया दिखेगा आपको ये पुष्प। ऐसा हो रहा है ऐसा फन खुला हो। मैं पुष्प दिखा दूँ क्योंकि इसके पत्ते इस तरीके से और भी झाड़ होते हैं जिनके पुष्प मिलते हैं पत्ते, तो आप इसके पुष्प से पता कर लीजिए। पत्तियाँ तो मिलती हैं और इसके गुच्छे में मंजरी आते हैं। देखिए टहनी निकलेगी, एक फूल आएगा, दो आएंगे, तीन आएंगे, मतलब एक के ऊपर एक फूल आते रहते हैं। और पत्ते इसके आमने सामने लगते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखिए। जैसे इसके पत्ते यहाँ पे आप दिखाऊंगा मैं आपको अभी, तो इसके पत्ते आमने सामने होंगे, मतलब जो तने से निकलते हैं एक होगा तो दूसरी साइड में उसके अपोजिट होगा। ये देख रहे होंगे आप, इसके आमने सामने है, मतलब एक इधर है तो एक उस साइड में। ऐसे ही आप कहीं पे भी देखेंगे चक्कर में होंगे लेकिन आमने सामने होंगे। ये देखेंगे यहाँ पे, देखिए एक इस साइड में निकला और एक इधर निकल गया, तो ये आमने सामने पत्ते निकलेंगे। और इस पत्ते से और भी मिलते जुलते पत्ते होते हैं, इसलिए मैं फूल जब अपना पौधा पुष्प अवस्था में या फल होता है तो आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। और ये यहाँ पे ये आप देख ही रहे होंगे। तो मुझे भी इसकी उतनी पहचान नहीं थी लेकिन जानता था, देखा था। तो इसका जो प्रयोग है, और माफ़ करिएगा सड़क किनारे तो आवाज़ आएगी आप लोगों को, थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा। तो इसका जो प्रयोग है, देखिए जितने भी हमारे श्वसन संबंधित रोग हैं उसमें काम करता है। जिसमें पीला रंग का बलगम निकलता है, बलगम बोले तो जो कफ निकलता है गले से पीले रंग का या नाक से निकलता है, उसके लिए तो रामबाण है। तो उस टाइप का किसी को भी अगर कोई खांसी है जिसके बलगम भी साथ में बन रहा है, कफ बन रहा है पीले रंग का जो होता है, तो इसमें अड़ूसा रामबाण औषधि का काम करता है। और इसको हम लोग क्या करते हैं, नजला, गले में कोई प्रॉब्लम है आपके, दर्द वगैरह है, खराश हो गई हो, सूजन हो गई हो, लाल गला हो रहा हो, तो उसमें भी ये प्रयोग में काम आएगा। साथ ही इसमें एलर्जी है, जैसे कुकर खांसी, एक खांसी होती है कुकर खांसी होती है, जिसमें आदमी खांसता है उसकी जान निकल जाती है कुकर खांसी में। मुझे तो हो रखा है, बहुत लोगों को होता है, तो सबको पता है। तो कुकर खांसी जो होती है बड़ी टफ़ होती है, उस कुकर खांसी की वजह से हालत बिगड़ती है लोगों की। तो ये कुकर खांसी में भी काम आता है, जो कुत्ते की तरह बार बार खांसते हैं और गले में भयंकर दर्द होता है। साथ ही ये अत्यधिक रक्तस्राव, जैसे मासिक धर्म का रक्तस्राव होता है, उसमें भी काम आता है। खून का बहना हुआ, नाक से खून बहता है। लेकिन मैं बता रहा हूँ आप लोगों से, इससे पहले एक चीज़ आप लोगों से बता दूँ कि मेरा इसका कोई स्वानुभूत प्रयोग नहीं है मेरे पास अभी। मुझे पौधा मिला है और बाज़ार से मैंने एक दो लेके दवाइयाँ बनाई थी, उसमें तो डाला होगा। लेकिन वैसे मेरा अपना इस पौधे से मैंने अपने खुद प्रयोग नहीं कर रखा है डायरेक्ट। तो इसका जो स्वभाव होता है वो हमारा रस जैसे तिक्त और कसाव होता है स्वभाव में, यानी रस इसका जो स्वाद आएगा वो आपको तिक्त लगेगा और कसेला होगा। वीर्य में शीत वीर्य यानी ठंडा होता है। और जो इसकी ये प्रयोग है कफ वात पित्त में, तो एक कफ सामक और पित्त का सामक, कफ और पित्त दोनों का सामन करता है। और ट्यूबरकुलोसिस नाम की एक बीमारी होती है जो उसके कारण जो पुरानी खांसी हो जाती है फेफड़े में, जिसमें प्रॉब्लम होती है, तो उसमें भी काम करता है। साइनसाइटिस का मैं तो बहुत ही अच्छा इसका उपयोग है और मुझे अब मिल गया तो मैं इसका प्रयोग करूंगा। और जैसे जैसे इसका मेरे पे एक्सपीरियंस होगा आप लोगों को भी बताऊंगा मैं। तो ये मैंने आपको एक दो इसके प्रयोग थे बताए थे। टॉन्सिल में या टॉन्सिल की जो जलन हो रही है, क्योंकि टॉन्सिल उसमें है तो उसमें भी हमारा काम करता है पूर्ण रूप से। तो इसका टॉन्सिल में भी उपयोग कर सकते हैं, गले के अल्सर में प्रयोग कर सकते हैं, डेंगू बुखार में। और
और जैसे दिल का रोग है तो उसमें भी हम थोड़ा बहुत प्रयोग करते हैं, और हार्ट की जो प्रॉब्लम है उसमें इसका प्रयोग कर सकते हैं हम अच्छी तरीके से, क्योंकि हार्ट जो होता है उसमें दर्द होता है, तो उसमें भी हम इसका प्रयोग करेंगे। कैसे करेंगे वो मुझे अभी अनुभूत नहीं है, तो आप लोग किसी भी वैद्य से पूछ सकते हैं। फिलहाल मैं आपको इसकी पेड़ की पहचान करवा रहा हूँ। अगर पीली बलगम के साथ खांसी होती है तो उसमें क्या लेना, हमें अड़ूसा का चूर्ण, इसके पत्तों का हम यूज करते हैं 2 ग्राम, और 2 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण लेकर 1 चम्मच में मिला करके उसको सुबह शाम देंगे तो खांसी ख़त्म हो जाती है। शहद के साथ देना है। इसी तरीके से देखिए जो दमा की प्रॉब्लम होती है जिसमें हो जाता है, तो उसमें भी इसके पत्ते का रस लेना हमने 5 ml यानी 1 चम्मच, और उसकी आधा मात्रा में हमें ताज़े अदरक का रस लेना है, यानी अदरक का रस निकाल करके लेना है, बाज़ार से बना हुआ रस नहीं लेना है। तो मतलब इसके अड़ूसे का पत्तों का रस 5 ml और 2.5 ml करीब इसके अदरक का रस लेकर के 1 चम्मच शहद मिला के हम लेते हैं, तो ये दमा में काम करता है। और अड़ूसा जो जीवाणु रोधी है और रोगाणु रोधी दोनों गुण मौजूद होते हैं, तो इसको आपका प्रयोग मैंने बताया जो कि बहुत ही अच्छा प्रयोग है, आप इसका करिएगा और इसको हम लोग प्रयोग करेंगे, आप लोग भी करें, तो इससे धीरे धीरे सही हो जाएगा। और बहुत ही अच्छा पौधा है, मुझे तो ये मिल गया तो मैं तो प्रभु की कृपा ही समझूंगा इसे। तो इस तरीके से मैंने आपको कुछ प्रयोग बताए हैं, और फिलहाल मेरा अड़ूसा की पत्ते का और पेड़ का आपको पहचान करना था। बाकी दोबारा बता देता हूँ, ये स्वतंत्र तंत्र की सभी बीमारियों में काम आएगा, कुकर खांसी से लेकर के दमा तक में काम करता है। तो इसके पत्ते हैं, तो अभी तो मैं पत्ते इसके तोड़ के नहीं ले जाऊँगा, जब फूल आ जाएंगे, फल आने वाले होंगे तो उसके बाद जब फल बन जाएंगे तब ले जाऊँगा, या ज़रूरत होगी तब ले जाऊँगा। मेरे घर से ये 15-20 किलोमीटर दूर है, ज़्यादा दूर नहीं है। तो ये हमने आज मिल गया। मुझे तो पुष्प देख के भी बड़े अच्छे लग रहे हैं कि इसे घर में लगा लूँ, और इसका पौधा लगाऊंगा ज़रूर। तो घर में अगर देखिए जो गुणकारी पौधे होते हैं, आपको बात बताऊँ तो उनसे पौधों से रस निकलता है, जो रस निकलता है तो वो हमेशा से ही काम करता है और हमारे लिए फ़ायदा करता है। ये नहीं है कि जब कोई पौधा हम उसका पंचांग यूज करें तब काम करें, उससे जो बाष्पोषण क्रिया द्वारा जो इससे वातावरण में हवा निकलती है, जो गैस छोड़ते हैं, उससे भी हमें फ़ायदा होता है। तो इस तरीके से हमें हमेशा प्रयोग करना चाहिए। और ये देखिए एक बार इसका आपको इधर से दिखाएं, पुष्प देखिए कैसे इसका मुंह फैला हुआ है, जैसे जीभ हो और गले का दर्शन हो रहा, देख रहे होंगे आप। तो जैसे अखरोट को बोलते हैं ना कि सिर के स्टाइल का होता है, जैसे सिर का हमारा बनावट है वैसे अखरोट का बनावट है, तो मस्तिष्क को फ़ायदा करता है। तो इसको भी अगर सामने से देखेंगे तो आपको एक गला दिखाई देगा कि हमारा मुंह है खुला पड़ा है, उसके बीच नीचे जीभ की तरह आकृति बनी हुई है, ऊपर जो टॉन्सिल्स या जो हमारी घाटी होती है उसकी तरह बना हुआ है। तो इसलिए जो हमारे फल या जो चीज़ें होती हैं जिस आकृति की होती हैं उस अंग को फ़ायदा करती हैं। तो आप खुद ही देखिए ये कि नीचे जीभ की तरह लाल लाल, जैसे सिरा जीभ लाल होता है, ऊपर घाटी होती है, तो उस तरीके से इसके 2 पुंकेसर निकले हुए हैं जो पुष्प में होते हैं, और ऊपर से मुंह खुला हुआ है। तो मुझे यही बड़ा ताजुब लग रहा है देख करके, और ये आपको मैंने दिखाया था। पत्ती सब मैं पहचान आपको बता चुका हूँ, तो आप लोग शायद अब आपको आसपास कहीं दिखाई दे जाए। तो ये एक चीज़ और बता दूं कि मुझे सड़क किनारे मिला है अनानास, में जा रहा था इधर से, तो मैंने पुष्प देख के रोका, मैंने कहा ये क्या है, सफ़ेद बासा तो नहीं है, क्योंकि अभी कल एक वीडियो आई थी व्हाट्सएप पे, तो सफ़ेद बासा करके आई थी, तो मैंने देखा तो यही निकला फिर। तो इस तरीके से आप कोई भी अगर कुछ कहीं जाते हैं किसी सफ़र में या कहीं पे भी, तो अगर वहाँ के पेड़ पौधों के पहचानने की कोशिश करिएगा, भले आपको ना पता हो लेकिन उसका फ़ोटो खींच के रख लीजिएगा, आने वाले समय में कहीं ना कहीं उसकी पहचान हो ही जाती है, तो अगर हम करना चाहें तो इस तरीके से ये है। और बाकी अधिक जानकारी के लिए मैं अपने फेसबुक पे भी डालता रहता हूँ, और व्हाट्सएप पे भी है, और मेरी वेबसाइट बनी थी वो थोड़ी किसी वजह से डिलीट हो गई, तो वहाँ से सब कुछ डाटा हट गया है। तो अपना व्हाट्सएप और यूट्यूब के माध्यम से हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं, जो पेड़ पौधे उनको बचाना है, संरक्षण करना है। ये भी नहीं बचेगा क्योंकि सड़क किनारे तो कब कटिंग हो जाए कुछ पता नहीं है। तो अधिकतर पेड़ तो देखिए पुरानी जो बंजर ज़मीन में जो औषधियाँ अपने आप उगती हैं वही कारगर होती हैं, खेत में लगाने वाली नहीं होती, वो तो सिर्फ व्यापारिक फसल हो गई, पैसा कमाने का जरिया हुआ। जो प्राकृतिक रूप से फाइट करके जो लड़ती है पेड़ पौधे, वो उनमें गुण बहुत होता है, क्योंकि इनकी खुद की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है ना, और हम खाद पानी दे देंगे तो इनकी तो कोई अपनी क्षमता हुई नहीं, वो तो हमने दे के उगाया है। तो इस तरीके से जो नेचुरली रूप से हुई चीज़ें होती हैं वो 100% काम करती है, और उसको प्रयोग करना चाहिए। और यहाँ पे इसे देखिए झाड़ दिखाऊँ आपके, देखिए इसके ये तने भी नीचे दिख रहे होंगे, ये सब इसी की झाड़ है। अगर किसी को कोई इसका अनुभूत नुस्खा पता हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये बासा की तरह ही है, जो मेरा पिया बासा दिया था ना, कट सैया पिया बासा, ये उसी का ही रूप है। सफ़ेद भी होता है और काला भी होता है। मेरे पे काला बासा है, मैं फूल आने का इंतज़ार कर रहा हूँ, फिर उसकी भी आपको वीडियो बना के डालूँगा। और ये सफ़ेद बासा या अड़ूसा बोल सकते हैं इसे, तो इसका प्रयोग करेंगे और बहुत ही अच्छा उपयोग रहेगा।
इसी के साथ ही आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा, आप लोगों का पुनः धन्यवाद। जैसा आप लोग सहयोग कर रहे हैं मुझे उम्मीद है ऐसा ही करते रहेंगे। इसी के साथ ही जय भारत, जय आयुर्वेद।